एक्सटॉर्शन केस जो था ना सर, जी जो मिलिटेंट का सर, जी सर उसमें आपको थोड़ा डिटेल बता पाएंगे सर? बताइए। ये ऐसा है, हम डिटेल ही बता दे रहे आपको। जी जी 25 को 5th को एक कंप्लेन मिला था, वर्बल कंप्लेन, जो कुछ ग्रुप विथ आर्म्स जो जालीवान एरिया में रॉबरी और एक्सटॉर्शन कंटिन्यू कर रहे हैं। जी अकॉर्डिंगली हम लोग एक टीम बना के सर्च ऑपरेशन लॉन्च किया। जी तो 25 को 2 चकमा लड़का को हम लोग ने एप्रीहेंड किया। जी उनको अच्छे से पूछताछ करने के बाद पता चला जो इन लोग ने कुछ लोगों से पैसा लूटा है, और उन लोगों के पास में एक जो ENNG का कैडर भाग के आया हुआ है, उनका पास में हथियार है। जी जी इसी अकॉर्डिंग उनका कंप्लेंट पे एक केस रजिस्टर किया गया, और उसके बाद इनको अरेस्ट करके कोर्ट प्रोड्यूस करके रिमांड लिया गया। जी फिर डिटेल इंट्रोगेशन में मालूम चला जो ये किंता खम्हो एक मनकाव विलेज का है। जी जी उसने 2017 में ENNG ग्रुप ज्वाइन किया था जी और लास्ट मंथ में वो वहां से भाग के आ गया, और ये चकमा लड़का लोग के साथ में मिल के कुछ एक्टिविटी कर रहा था। जी जी अकॉर्डिंगली इन लोगों को भी पकड़ा गया, और उन लोगों से एक M22 राइफल, जी जी 35 राउंड्स, जी 2 मैगजीन और सब बिलोंगिंग्स सीज किया गया है। इस सर टोटल कितने अरेस्ट हुए सर? 4 अरेस्ट हुआ है। सर जो एक्सटॉर्शन जो जहाँ में पकड़ा गया सर, को कौन सा जगह पकड़ा गया सर? ये जालीबान एरिया है सर। अच्छा सर, तो फर्दर इन्वेस्टिगेशन सर चल रहे सर? हाँ, फर्दर इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। हमारे यहाँ एक डकैती, रॉबरी और आर्म्स एक्ट का एक केस रजिस्टर्ड है, उसी में अकॉर्डिंग लोग अरेस्ट है और इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। सर अंडर सेक्शन कितना में किया हुआ सर? 395 पब्लिक 398 IPC रीड विथ 25 1A आर्म्स एक्ट। बताइए सर, जो एड्रेस हुआ था उसका नेम एंड एड्रेस बता दीजिए सर। नेम जो है, एक तो खोखो चकमा। जी सर, वो सर वो कहाँ से है सर? वो चकमा बस्ती नंबर 3 चौखम। दूसरा जो है अनु चकमा, वो जो है विजयपुर का है, विजयपुर गौरमसा ना। हाँ। तीसरा है किंता खम्हो। सर किंता खम्हो, वो मनकाव विलेज चौखम एरिया सर्किल। और एक मराचो चकमा है। वो सर वो कहाँ से? वो चौखम चकमा बस्ती 3। थैंक यू सो मच सर। थैंक यू।